ऐसे हमने किया अपना 7 डेज़ चैलेंज का एंड। और ये न्यूयॉर्क स्टैटन आइलैंड जिसमें हम पूरी बर्फ़ से ढक गए हैं, आप देख सकते हो। और पूरा फुल है। घर भी देखो सामने लोगों के स्नो से भरे हुए हैं। इंडोर देख लो। न्यूयॉर्क के हाल देखो इसमें। ये खत्म होने का नहीं नाम ले रहा।